अगर किसी ने अपने नफ्स को ख्वाहिशात से रोका तो अल्लाह का वादा और ऐलान है कि उसी के लिए जन्नत है, जन्नत उसका ठिकाना है। अब यहां पे मैं जो बात, क्योंकि वक्त बहुत कम है और मैंने बड़ी इख्तिसार के साथ बात करनी है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो जुमला कहा उसमें शहवात